Assalamu alaikum. Hello. Namaste. Sat Sri Akaal. Good morning, London. Good afternoon, Pakistan. And a very good evening, Australia. Welcome to the sixth episode of Baghbani Gardens and Interiors. Please, if you want to engage in the program, write your comments, but write your name against the comments so I can see who's been commenting. Stay tuned in because at the end of the program, we're gonna ask you some questions and whoever answers first and whoever answers most will get a set of beautiful coasters from Sadia Khalid at sadia.art. So somebody's written, Walaikum Assalam. Please write your names next to your comments. So let's welcome this awesome couple from Pakistan. They're an amazing duo and really complement each other. As my sister Sobia Soshi Saeed rightly said, they are like two peas in a pod. I've been fortunate enough to know one of them all my life and the other for almost over two decades now. They are simply a delight and to be around, and they're full of positivity and energy, and you'll soon find out. Both are very fond of traveling. One loves to write about the expeditions and the travels, and the other loves to narrate them in a very jolly manner. One loves listening to music and loves to dance, and the other loves to be creative with embroidery, cooking, writing, and so many skills. One gets excitable very easily and the other stays more grounded. They are perfect for each other. So let's welcome Brigadier retired Khalid Rashid and Mrs. Korkab Khwaja. Hello, welcome. Assalamu alaikum. Hello, Shela. How are you? Hello. I am very good. How are you both? Absolutely fine. Good to know. So let's start. We'll start with Khalid Rashid. Tell us about yourself, about your journey, your life. Okay, thank you very much. First of all, I take this opportunity to thank Baghbani management for affording this opportunity to both of us to come on your show and talk to so many people. Thank you very much for that. Most welcome. I have met a few members of Baghbani. I call it a club when you talk in Melbourne as well as in London when I was with you. And Sobia told me that there are more than that, numerous members now. So I wish them all the best and my sincere regard to all the new members that I don't know. And now I'll give you something going back in a time lane. And I start from when I joined the Pakistan Army. So it was 1959 that I decided to join Pakistan Army. And I was selected and went to Pakistan Military Academy, Kakul. And there I got commission. And from there onwards, spent 34 years in Army and retired as a brigadier. MashaAllah, wow. 34 years is a very long time in one's life. And in Army, they know, you know, your father was also in Army. They keep you very, very busy and very disciplined life, very tough life. And but once you are in it, you enjoy it. So yes. In that 34 year of service, I also had an opportunity to serve in Pakistan Navy. Wow. So this is maybe to some member, it looks very odd that what Army has to do in Navy. Well, it is because you see, Navy, they don't have engineers and doctors. So Pakistan Army provides them these two categories.
So in that category, I had gone as chief engineer, Pakistan Navy, and stayed there for 3 years. So that was one of the best time I had. Wonderful. I used to become their uniform. I attended their functions, and as a naval officer, I was known as Commodore Khalid Rashid for 3 years. Zabardast. That was the best time that I That's had. Amazing. So now tell us, we'll stay with you for a little, and then we'll switch over to Kokab Khwaja. Tell us, how did you meet her, and what were your was your first reaction when you met Kokab Aunty? Oh. So, what should I say? I was about to faint. Oh my God. In a good way. In a good way. So, this was a arranged marriage. And I may mention here that Razia Bhatt, the famous novelist, she was my elder sister. She passed away 2 years back. And she arranged this marriage. Introduced me. Introduced her. And when I went to her house, I was about to fall. Because as a writer, she knew me very well. Okay. Yeah. Okay. So let's switch to you, Aunty. Kokab Khwaja, you tell us about yourself. How did you get into cooking? What is the background? Tell us a bit about that. Shaila, first of all, I must thank you. Most welcome. And before telling about my cooking and so many other things, I think I must take you to my childhood. I was a special child, special not in a sense, jo aajkal use ho raha hai. Rather you can say very desired. Wow, mashallah. Sons, my mother had a great desire to have a daughter. Wow. So when she got me, she was very, very happy. And my childhood was, that time was very, very nice, pampered, full of love, love of my 8 brothers, my parents, especially my mother. She was so fond of me and I was so much close to my mother. So, this was my childhood. Wow. I used to play with my brothers, patange udana and things oh, like this. Wow. But I was very girl-like, not tomboy. I used to play with my dolls. I used to decorate my room and baking sometime in decha with sand in it. And I Achcha. Used to make some... So, yes. Sometimes it was burnt, sometimes it was nice, and they used to eat it so fondly. So, very, very nice childhood. So, bachpan se aapko shauk tha cooking ka? Bachpan se shauk? Not cooking, I used to bake. But Achcha, wow. I developed this shauk after my marriage. Oh, okay. For cooking, yes. Because my mother-in-law was very good cook. She was very good cook. So I thought ke itna achha khana khane wale bande ko achha khana milna chahiye. Bilkul. Then I learned cooking, and then I developed this, you can say, passion. Wow. So cooking became my passion, cooking, baking, and so on. Or after that, I did so many things. Wo kehte hai na, sauce is the variety of life. Yehi hai na? I'm sure. Meri zindagi ko agar aap kahe ke it is like a sauce variety. I am very fond of learning. Mujhe abhi tak, is age tak, learning ka bahut shauk hai. I learn a lot. Sometimes I'm learning painting, sometimes I'm learning some other thing. Or main samajhti hu ki there must be some goal of life. Some passion in your life. Bilkul. Aankhe palni chahiye. Bilkul. Aur khwab jaagte mein dekhne chahiye.
आई एम ए ग्रेट बिलीवर ऑफ सीइंग ख्वाब. इस तरह मेरा ख्वाब जो है पूरा होता है. मैं जब कोई किताब पढ़ा करती थी तो हमेशा ये सोचती थी किताब पढ़ते हुए, काश कोई ऐसी किताब हो जिसके ऊपर मेरा नाम हो. इट वॉज माई ड्रीम. मैं तसव्वुरात में खो जाती थी कि मेरे हाथ में किताब है और उसमें मेरा नाम है. आई यूज टू लव माई नेम. अच्छा, एक और चीज़ मैं शैला बताऊँ कि आप अपनी ज़ात की डेवलपमेंट के लिए अपने से लव करें. जब आप अपनी ज़ात से लव करते हैं, आप इनर फीलिंग आपके अंदर आती है, तो आप दूसरों को भी खुशी दे सकते हैं. अपनी खुद का ख्याल रखें. व्हेन यू आर हैप्पी यू कैन गिव हैप्पीनेस टू अदर्स. यू कैन ट्रांसफर अ पॉजिटिविटी टू अदर्स. एब्सोल्युटली बिल्कुल. फ्रस्ट्रेटेड, जिटरी, हाउ कैन यू गिव हैप्पीनेस टू अदर्स. बिल्कुल. सो इन लाइफ, मैं तो यंग लड़कियों को ये कहती हूँ कि लाइफ में पैशन बनाओ, गोल बनाओ और उस गोल को अचीव करने के लिए ड्रीम करो. और एक दिन आता है कि आपकी ड्रीम जो है ना जरूर फुलफिल होती है. यू नो देयर वाज अ ड्रीम ऑफ मी कि टू हैव सम बुक विद माय नेम. नो माशाल्लाह माशाल्लाह देयर आर 28 पब्लिश्ड बुक्स ऑन माय क्रेडिट. वाओ, मैंने ड्रीम देखा, जबरदस्त ख्वाहिश को पाला. और देखें फिर उसके लिए इंसान स्ट्रगल करता है. सिर्फ ख्वाहिश नहीं करनी, स्ट्रगल भी करनी है. उसके लिए स्ट्रगल करता है. और आज जो है ना वो इतनी किताबें मेरे क्रेडिट की हैं. तो मैं सब बच्चियों को, यंगस्टर्स को ये ज़रूर नसीहत करती हूँ कि ज़रूर ड्रीम देखें, ख्वाहिशें पालें और फिर उसके लिए स्ट्रगल करें, बैठ नहीं जाएं. बिल्कुल. और ये हाँ जबरदस्त मशवरा. थोड़ा सा मैंने अपना बचपन का बता दिया, बचपन से थोड़ा सा अब तक का. मैं आपको ना एज वी प्रोसीड मैं आपको थोड़े बहुत कमेंट्स पढ़ती जाऊंगी क्योंकि लोग बहुत ज्यादा कमेंट कर रहे हैं और माशाल्लाह मेजॉरिटी इज रियली अप्रिशिएटिंग आप दोनों को. ब्यूटीफुल कपल माशाल्लाह. सादिया बाय द वे कैलिफोर्निया से उसने लिखा है हेलो. मुनज़्ज़ा इमरान ने लिखा है लव दिस थॉट प्रोसेस. वन मस्ट ड्रीम बिग एंड एम हाई प्लस नर्चर ऑफ सेल्फ लव एज नो वन कैन पोर आउट ऑफ एन एम्प्टी कप. What a lovely lady, ये मुनज़्ज़ा ने लिखा है. जैस्मीन खान लिख रही हैं ग्रेट स्पिरिट एंड पॉजिटिविटी फॉर लाइफ. समीना सईद ने लिखा है सो ट्रू. सो चले अब आप बताएं. आई आस्क खालिद रशीद व्हाट आर योर हॉबीज एंड इंटरेस्ट एंड देन वी स्विच टू आंटी एज़ वेल. हॉबीज एंड इंटरेस्ट. एज आई टोल्ड यू यू सी इन आर्मी through our service you are extremely busy and you don't have any time to indulge into your hobbies and things like that. So after retirement what all I had in mind that sprang up, and in that the first thing was travel. Okay. I was very fond of travel. Of course during service too I had the opportunity to go out, but later we both of us, you see, decided to travel as much as we can. And I think both of us, I think, traveled more than 20 countries. More than Mashallah. More than that. More. Okay. Wow. And then, you see, Zabardast. And we go to our children as well. My two children are in America. One is about to leave for Melbourne and one is in Islamabad. So we go visit to them for a month or 2 months. That includes, of course, Serbia as well. And there we enjoy. And once we come back, then Pokup start writing travelogues. Oh, wow. Shaila, you will be astonished that sometime we visited a country and after that, because of commitments here, a year passed or 10 months passed. But she has such a brilliant memory that she would write everything, which I think I have forgotten most of that. But she then pens it down, and then that is now almost a book, a name of Kash, which is full of travelogues. Wow. 22 countries
के ट्रेवलॉग है, ओनली इन कार्ड. आफ्टर दैट देयर आर मेनी मेनी बुक्स, ट्रेवलॉग की बुक्स है. अच्छा जी, लेट मी फिनिश दैट. माय दिस वाज द यू कॉल इट हॉबी और व्हाटएवर इट वाज. नाउ नेक्स्ट इज यू सी वॉक. वी हैव फ्रेंड्स हियर ऑफ माय विंटेज, which is a group of say about 20 people, and we meet practically every day, discuss different issues including politics, and then we have dinners say after a week or 10 days or so on. So that is another passion that I have. And third thing which I like is partying, inviting people at our place. And Coke of Khwaja, then she's a different Coke of Khwaja once you see the friends come. And then I tell her that today it is touch of class because Coke of has gone to the kitchen. Otherwise, rest of the days it is my cook who cooks everything. Oh my God. Because Kela, I am not a cook, I am an artist. And of course. Artist apne mood ke saath kaam karta hai. Bilkul. Bilkul, bilkul. Third thing, I love music, I love dancing, and I still remember that dancing with you on other marriage, still in my bilkul. Acha, auntie, ab bataye. Dance, everybody dancing. So I love. Thank that. You. And thank you. Thank you. So auntie. आप ये बताएं कि गार्डनिंग एंड कुकिंग एंड कुकिंग एंड गार्डनिंग हाउ डू यू मर्ज देम, कैन यू एसोसिएट द टू, उस पे लाइट डालें क्योंकि आप फॉन्ड हैं दोनों. हाँ, आई मस्ट से कि दीस थिंग्स टेक यू टू द क्या कहना चाहिए साइकी ऑफ ए पर्सन. व्हेन यू कुक, व्हेन यू डू गार्डनिंग, व्हेन यू पेंट, व्हेन यू राइट समथिंग, ये सब चीज़ें आपको पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाती हैं. और मैंने आपको बताया ना कि हॉबी ज़रूर होनी चाहिए. मैं सबको कहती हूँ कि जिंदगी अगर एक तस्वीर है तो हॉबी उसका फ्रेम है. तस्वीर कितनी खूबसूरत हो, जब उसको एक खूबसूरत सा फ्रेम लगा दिया जाता है तो उसकी खूबसूरती दो चंद हो जाती है. आप जिंदगी के फ्रेम में अगर हॉबीज़ का फ्रेम, जिंदगी की तस्वीर में हॉबीज का फ्रेम लगा दिए तो इट बिकम्स मच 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 ब्यूटीफुल. तो हॉबीज आपके जहन को पॉजिटिव रखती हैं, क्योंकि जब जहन में कुछ नहीं होता, खाली जहन होता है, तो नेगेटिविटी जगह ले लेती है और आपके ब्रेन को नेगेटिव चीज़ों से वो भरना शुरू कर देती है. इसलिए हॉबीज हो, चाहे गार्डनिंग हो, चाहे कुकिंग हो, चाहे पेंटिंग हो, चाहे राइटिंग, कुछ भी हो, इट गिव्स यू प्लेजर, पीस एंड गुड फीलिंग. तो मेरी जितनी भी हॉबीज हैं, यू से राइटिंग, रीडिंग, पेंटिंग, ड्राइंग, गार्डनिंग, इन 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 सब में आता है. तो ऑल द थिंग्स मेक यू सो गुड एंड पीसफुल. तो माशाल्लाह मेरा माइंड जो है ना, कैसे भी हालात हो, पीसफुल रहता है. जबरदस्त. आपको मैं क्या कहना चाहिए, फायदा है हॉबीज में. और दूसरी चीज है कि मुझे नेचर की फोटोग्राफी का बहुत शौक है. और ये जो कोरोना पीरियड है, जो लॉकडाउन पीरियड है, इसने मुझे गार्डनिंग की तरफ ज्यादा खींचा है, क्योंकि मैं नेचर की तस्वीरें फोटोग्राफी ड्यूरिंग दिस पीरियड बहुत ज्यादा की है. और मैंने एक दो गार्डनिंग क्लब भी ज्वाइन किए हुए हैं इस्लामाबाद में, जहाँ टिप्स आपको मिल जाते हैं गार्डनिंग के बारे में. आजकल मेरे गार्डन में इतने ज़्यादा फ्लावर्स नहीं है क्योंकि विंटर है, और विंटर में इतनी अभी वैरायटी नहीं आई मेरे गार्डन में. लेकिन एनी हो, मुझे गार्डनिंग क्लब ज्वाइन करने के बाद बहुत मतलब फ़ायदा महसूस होता है, एंड आई फील सो गुड अटेंडिंग दोज मीटिंग्स. इसके अलावा मैंने बताया ना, एज आई टोल्ड यू बिफोर, कि मुझे सीखने का बहुत शौक है. मैं व्हेन आई गॉट मैरिड आई वाज एफए स्टूडेंट, एफए कहते हैं ना, है ना जी. तो आफ्टर माय मैरिज आई डिड माय मास्टर्स. ओह वाओ. मैंने कहा कि मैंने अपनी तालीम मुकम्मल करनी है, तो मैंने मास्टर्स किया. उसके बाद अभी तक मुझे सीखने का शौक है. अभी कुछ साल पहले मैंने रेकी में मास्टर्स किया है,
और रेकी सच ए थिंग जो मेरा ख्याल है आपको पता होगी रेकी क्या है। रेकी है यूनिवर्स के अंदर बहुत सारी एनर्जीज हैं, उन एनर्जीज को हम अपने हाथ में लेके जो रेकी हीलर होते हैं ना वो ट्रांसफर करते हैं और ये हर चीज के लिए फायदा देती है, फ्रॉम पौधों से लेके आपकी हेल्थ तक। बिल्कुल। अच्छा आंटी, आई डोंट बिलीव, मुझे बता था आप ये कहेंगे, आई एम गोइंग टू रीड, मुझे बता था ये कहेंगे, क्योंकि जब इनको कोई प्रॉब्लम होती है ना ओ प्लीज मुझे जरा रेकी तो करो, लेकिन एडमिट नहीं करेंगे, एडमिट नहीं करेंगे। बिल्कुल, ये तो हमारे खानदान में नो, बट देयर आर सम स्पिरिचुअल थिंग्स आल्सो जो साइंस से अबव है, जो साइंस नहीं एक्सप्लेन कर सकती। एब्सोल्युटली आई एग्री। मैं आपको अ फ्यू कमेंट्स आई विल रीड अ फ्यू कमेंट्स। युसरा मलिक इज सेइंग अस्सलाम वालेकुम, नाइस टू सी यू एंड आवर बिलव्ड कोकब जी। आयशा सिद्दीक फ्रॉम लंदन इज सेइंग आई स्टिल रिमेंबर एज अ यंग गर्ल बीइंग मेस्मराइज्ड बाय कोकब आंटीज ब्यूटीफुल हैंड्स, ब्यूटीफुली पेंटेड हैंड्स एंड रिंग्स ऑन हर फिंगर्स, शी इज सो ग्रेसफुल माशाल्लाह, एंड अंकल खालिद इज वेरी हैंडसम टू। Huma Zeb is saying graceful couple. Let me go. Tamania Umar is saying gardening and cooking can be therapeutic. So Tamania ka comment bhi aaya hai. Tamania is Coco Bunty's daughter. Okay. So main question dhoondti rahungi. If anybody has asked a question, main dhoondungi. Aap would you like to show us your garden? Aapke flowers, yeah. Aapke pool? Sure. Yeah. I'll just take a minute to change over the camera. That's okay. And then okay, I'll take it. That's okay. If you're changing, I'll just go through some more comments. Maruf Asif Bashir, please speak in Urdu, otherwise people will think you are a Britisher. Okay, Maruf. Today, whenever I go to any country, they think I am from them. मैं रशिया गई तो लोग मुझे रशियन समझते थे, जर्मनी गई तो जर्मन समझते थे, ईरान में मुझे ईरानी समझते थे, टर्की में मुझे टर्किश, यानी मैं इंटरनेशनल जो हूँ ना वो जबरदस्त पर्सनैलिटी हूँ, रंग में ढल जाना। Now it takes you to the garden. Okay. Let's come here. First इसे करें well से। नहीं कैमरा तो बदलाऊँ ना। अच्छा अगर आपको आवाज आ रही है, आई आस्क अ क्वेश्चन, मारूफ आसिफ बशीर ने ही पूछा था, इज देयर स्टिल एनी विश दैट योर हार्ट डिजायर्स, दैट इज आई बिलीव फॉर कोकब आंटी, इज देयर एनीथिंग विच योर हार्ट डिजायर्स, कोई ऐसी विश जो भी पूरी नहीं की आपने? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो विश किया, जो मैंने चाहा, अल्लाह ताला ने वो पूरा किया। आई डोंट थिंक अभी मेरी कोई ऐसी ख्वाहिश हो जो पूरी ना हुई हो। सिर्फ एक चीज थी, मुझे क्लासिकल डांस सीखने का शौक था, वो पूरा नहीं हो सका क्योंकि मुझे कोई मौका नहीं मिला। अदरवाइज बाकी जो भी मैंने चाहा अल्हम्दुलिल्लाह वो सब पूरा हुआ। माशाल्लाह, इतना अच्छा मुझे हस्बैंड मिल गया। वाह, औरत को अच्छा हस्बैंड मिल जाए, मैं कहती हूँ उसकी दुनिया जन्नत बन जाती है। बिल्कुल, मैं अपनी जन्नत में रह रही हूँ। माशाल्लाह, ब्यूटीफुल। ओके ओके, so we may have some technical difficulties where we lose them for a bit. He'll come back. Yes, you are back. Chale isi angle pe beshak camera pe dikha de, otherwise whilst we're waiting for them to switch the camera I'll go through comments. Adan Rashid saying hello Lacha and Coco Auntie, miss you, love Adan. Can you see me or no? No, it's a black screen. We can't see you. Okay, just a minute. And Yusra Malik is saying she's my teacher online for cooking. My passion is same as Kokab ji, cooking and gardening. So we can hear you, but we can't see your photo. So please excuse us whilst they're trying to flip the camera, which we did practice, but it's okay. So it's the front camera. Agar aap front se dikhana chahte hain, yes, ab nazar aa raha hai. Perfect.
चले आंटी, अब हमें टूर दें अपने गार्डन का। दिस इज मैरीगोल्ड। आजकल पूरे गार्डन में ना हर तरफ मैरीगोल्ड है। जबरदस्त मैरीगोल्ड की है। वाह। और के बाद अभी जब नेक्स्ट सीजन आएगा विंटर का, उसमें फिर विंटर के सारे फ्लावर्स लगेंगे। एंड दिस इज माय वेल। ओह, विशिंग वेल। दिस इज माय वेल। जबरदस्त, खूबसूरत येलोज एंड ऑरेंजेस। ओह वाओ। बस ब्यूटीफुल अजान की आवाज इन द बैकग्राउंड। जी हाउस, जबरदस्त, माशाल्लाह। और जब ये बोगनविला पूरी ब्लूम पे होती है तो इस कदर फूल होते हैं, इस कदर ब्यूटीफुल के आई कांट टेल यू। द बैकग्राउंड, यस, गुले दाऊदी। वाओ, आई लव गुले दाऊदी। सो प्रीटी, सो प्रीटी, सो प्रीटी गुले दाऊदी। समझ नहीं आ रही आंटी कि गुलदाउदी ज्यादा प्रिटी है या आपके हाथ ज्यादा प्रिटी है। हार्ड टू डिसाइड। हुआ करते थे, एक जमाना था मैं जहाँ जाती थी लोग मेरे हाथ पकड़ पकड़ के देखते थे, बट दैट वाज 30 इयर्स अगो। अभी भी उतने ही खूबसूरत हैं। और ये बोगनविला जब इसमें पूरी अरूज में होती है ऐसे लगता है इट इज फायर, रेड फायर। बिल्कुल, ये बोगनविला हो गया। नीचे आपके जो ये हैं वो एलिफेंट दिखाएं, एलिफेंट, एलिफेंट दिखाएं जी। ओह क्यूट डॉगी, दिस इज द डॉगी। ओह सो स्वीट, दिस इज रैबिट। और वो जो स्वान्स हैं आपने कहा आपने पाकिस्तान से ली थी, वो भी दिखाइए। और अब ये फूल, अब ये कांट हियर मी क्लोज शॉट। हाँ, ओह हो वाह, तमानिया उमर सिंह, शैला सईद अख्तर, लवली बैकड्रॉप यू हैव, इट इज देयर गार्डन्स बैकड्रॉप। दिस बोगनविला जब ये रूज पे होती है तो इतनी खूबसूरत लगती है जैसे बैकग्राउंड में। ओह वाओ, मोर गुले दाऊदी, दिस इज ब्यूटीफुल, आई लव इट जी। और कलर कितना खूबसूरत है। ओह वाओ, दिस कलर इज आल्सो सो प्रिटी जी, बिल्कुल। दिस वन बहुत बहुत गार्डन्स होते हैं लेकिन आजकल ड्यू टू विंटर फूल इतने ज्यादा नहीं है, तो चलिए अब हम आपको अंदर लेके चलते हैं। ठीक है, रस्ते में जरा एक पोस्टर नजर आया था उस पे जरूर रुकिएगा और उसके बारे में हमें बताएं। उसी की तरफ आपको लेके जा रही हूं। माइंड एंड सोल थेरेपी, दिस इज फॉर माइंड एंड सोल थेरेपी। आई विल टेल यू, आई विल एक्सप्लेन इट लेटर ऑन। अच्छा, आंटी भी नजर आए जरा कैमरा। आई विल एक्सप्लेन इट। ओके ठीक है। So, लाचा, because camera आपके हाथ में, जरा कोशिश कीजिए कि आंटी भी नजर आए जब आप लोग वॉक कर रहे हैं। आंटी आप आराम से अगर अपने घर की तरफ। यस यस, ओ लवली। सो आपने एयर कंडीशनर के नीचे भी खूबसूरत सी चीज माहौल पैदा कर दिया। I want to see everywhere beauty, beauty and beauty. I love beauty. जबरदस्त, जरा क्लोज अप दिखाएं प्लीज। क्लोज अप दिखाएं। ओह हो वाओ, सो इंट्रिकेट। ये क्रॉस स्टिच है आंटी? क्रॉस स्टिच, जबरदस्त, ब्यूटीफुल। एक छोटी सी तस्वीर थी
जिसको मैंने सुई के नके से गिन गिन के स्टिचेस लार्ज किया और बनाई। वाओ अमेजिंग, दैट शोज आपकी क्रिएटिविटी। नेवी का निशान। ओह वाओ, सोविनियर फ्रॉम नेवी, जबरदस्त। और ये खूबसूरत सी चीज गार्डन के लिए, एंड दीज आर द प्लांट्स। और अब हम चलते हैं अंदर। ठीक है, सो आंटी को थोड़ा आगे जाने दें फिर, यस, ताकि हम आंटी को भी देख सकें। लॉबी। ओह वाओ, लॉबी ऑफ द हाउस, दिस इज एंट्रेंस। जबरदस्त। व्हेन यू एंटर देयर इज कंसोल, देयर इज फोटोज ऑफ अस, खूबसूरत वॉलपेपर एंड लवली पिक्चर्स, जबरदस्त। I love आपका फ्लोर। एंड इज दिस अ सॉल्ट मैचिंग फ्लोर, वॉलपेपर फ्लोर, जबरदस्त। नशमिया सरदार महमूद सिंह, आंटी कोकब, माशाल्लाह मल्टी टैलेंटेड। थैंक यू। एंड दिस इज माय फेवरेट फोटो। Oh, what a beautiful capture. And now, this is a corner under the staircase. Ji. Okay. And now, we will enter to my paradise. Yes. This is my paradise. Can you see it? बिल्कुल, वी कैन सी इट। अगर आप भी पिक्चर में आ जाएं तो और अच्छा होगा। अगर लाचा आप थोड़े से डिस्टेंस पे रहें तो आंटी भी पिक्चर में कैप्चर हो जाए। लो जी, आप यहां से पकड़ें। मैं कर लूंगा। दीज आर द ब्लाइंड्स। लुक एट दिस, दीज आर द, थोड़ा सा ओके जी, लाइक दिस। ओह, दीज आर मैचिंग विद द ब्लाइंड्स। इससे मैचिंग मैंने ब्लाइंड्स पेंट किए। कैन यू सी द ब्लाइंड्स? ये आपने खुद पेंट किए? जी, ये खुद मैंने पेंट किए, ये अमेरिका से। मैचिंग। वाओ, अब आगे आ जाएं जरा। जबरदस्त, दैट इज आर्ट। या आजकल मैं, मुझे मट्टी की हांडी में पकाना बहुत अच्छा लग रहा है, तो दिस इज माय मट्टी की हांडी। आहा, दिस इज, एंड दिस इज माय मट्टी की हांडी। जबरदस्त आंटी, तो व्हाइल्स यू आर हियर, अभी बताइए मट्टी की हांडी और नॉर्मल स्टेनलेस स्टील के बर्तन में बनाने का डिफरेंस, ताकि हमारे व्यूअर्स को भी पता चले। हेल ऑफ डिफरेंस, हेल्थ वाइज तो है ही, टेस्ट वाइज इट इज मतलब बहुत डिफरेंस कह रही हूं। ग्रेट डिफरेंस, टेस्ट में ग्रेट डिफरेंस है, और हेल्थ वाइज तो मट्टी की हांडी में फायदा बहुत है उसकी, तो अगर मैं डिटेल बताऊं तो बहुत लंबी हो जाएगी। एंड दिस इज माय ऑयल कंटेनर। ओह सो स्वीट, दिस इज माय ऑयल कंटेनर। वाह, अब जब इतनी खूबसूरत चीज से ऑयल निकलेगा तो लज्जत भी खाने में ऐड होगी। और देखिए, हालत को भी पता है मुझे किचन की चीजें कौन सी पसंद है। ये देखिए मेरे लिए, ये लेके आए। ओह, ये मेरे ऑस्ट्रेलिया के ऐसे। वाह, लुक एट माय मदर्स हैंड। ये मेरी अम्मी ने पॉट होल्डर अपने हाथों से बनाया था, क्रोशिया से, जो अभी तक मेरे पास। वाओ, माय मदर वाज वेरी फॉन्ड ऑफ आर्ट एंड थिंग्स लाइक दिस। जबरदस्त, ठीक है, माशाल्लाह। और क्लोज करें, लुक एट दिस बॉटल, ये है डिशवॉशर बॉटल, इसको मैंने। वाह, कैन यू सी इट? बिल्कुल लग रहा है एक छोटी सी औरत खड़ी है। हाँ, और लुक एट दिस, जब मैंने इसको चाइना में देखा तो मैंने कहा इतना छोटा बच्चा कौन सा हो सकता है जिसका इतना छोटा ड्रेस, इतना बॉटल कवर है। सो क्यूट, दिस इज व्हाट वर्क। That is so cute. ठीक। और ये मैंने curtains जो है वो मैंने बताया ना कि mats के साथ मैंने paint किया इनको। And this is my counter. इसका close दिखाएं।
एक मक्खी भी बैठी हुई है यहाँ. Oh, so cute. I know कि आप you're very fond of collecting these little beautiful pieces. हाँ, अब आपको मैं किचन कॉर्नर दिखाती हूँ अपना. ठीक है. This is my kitchen corner. यहाँ हम ब्रेकफास्ट करते हैं. जबरदस्त. ठीक है. ठीक. हाँ, एक और चीज मैं बताऊँ, मुझे ना टीपॉट्स जमा करने का भी शौक है. दुनिया में कहीं भी मैं जाती हूँ, एक टीपॉट, एक टिकोजी, एक एप्रन, एक कुकरी बुक और सॉल्ट एंड पेपर लेके आती हूँ. ये थोड़ी सी यहाँ पे है, ये देखे ए फ्यू टीपॉट्स, बाकी जो है ना ऊपर पड़ी हुई है. अब ऊपर जाना. अच्छा, ये देखिए टीपॉट, हाउ यूनिक दिस इज. इतने सारे स्पाउट्स इन वन टीपॉट. यस, ये खबर मेरे लिए लेके आया था काबुल से. वाओ, ये टीपॉट हैंडमेड है और ये मैंने उस वक्त स्टाम से खरीदी थी और वो एक ही डिजाइन की एक ही टीपॉट बनती है. इस तरह की दूसरी आपको नहीं मिल सकती. दिस इज वन अनदर ब्यूटीफुल टीपॉट. वाओ, दिस इज माय जबरदस्त कलेक्शन. This is my grandfather's teapot. Oh, how sweet. And this is one more that I got from Turkey. Aur bahut si hain lekin abhi main aapko sari dikha nahi sakti. Abhi aapko main apna kitchen corner aur collage dikhati hu. Okay. These are three generations, me and my mother. Wow. यहाँ पे थोड़ा सा आपका कनेक्शन जो है ना, आई थिंक वाईफाई का खराब है. कैन यू हियर मी? आई कांट हियर यू, सो काइंडली आप लोग थोड़ा सा मूव बैक कर दें. वी कांट हियर यू लाचा, बिल्कुल आवाज नहीं यार जी. एंड परवेज एंड शाहीन शाह आर सेइंग व्हाट अ ब्यूटीफुल हाउस कॉकर. And Saima Iqbal is saying lovely collection. I love her passionate personality and very cutely showing everything. Indeed. Thank you. अब मैंने पकड़ लिया, अब आपको मैं introduce करवा रही हूँ कुछ थोड़ी सी अपनी salty and peppery से. This is the most expensive one. Oh, so sweet. And there are some other things. These are my beautiful cups. Oh. This is gold made dish. I bought it from Iran. Oh, handmade. Wow. This gorgeous. Is cute cat. This is chicken. छोटी सी ये duck. मुझे ऐसी छोटी छोटी चीजें बहुत अच्छी लगती हैं. तो अब मैं आपको लेके जा रही हूँ अपनी एक हॉबी कलेक्शन. हाँ, ये मैंने बनाई हुई है अपने हाथों से. Gorgeous. अब आप देखें मेरी कलेक्शन ऑल ओवर द वर्ल्ड. दीज आर सॉल्टी एंड पेपरीज. ये तो हमारे यूके के. वाह. इज इट फास्ट और स्लो करूं? इट्स बिल्कुल ठीक. आप साथ बोलती रहिए ताकि हम आपकी आवाज भी सुन सके. ओके ओके. This dinner set is from my grandfather. Wow. ठीक है? How beautiful. This dinner set is from my mother. Lovely. Like he's 100 years old. 50 years से तो मेरे पास है. जबरदस्त. उनके इस्तेमाल में रहा होगा. जबरदस्त. ये मैंने सीरिया से ली हुई है. ये नमकदानियां different countries से ली हुई है. ये बाली से ली थी. ये खालिद दुबई से लेके आए थे. Oh, so cute. मेरी फ्रेंड्स को भी पता है मुझे क्या पसंद है, इसलिए वो जहां भी जाती हैं मेरे लिए सॉल्टी एंड पेपरी. अच्छा, अब मैं आपको दिखाऊंगी द स्मॉलेस्ट ऑफ दिस वर्ल्ड. ये नमकदानियां,
ये देखें इतनी क्यूट है, इतनी क्यूट है, छोटी सी है, उसके साथ जरा सी जो बड़ी है ये मैंने डेनमार्क से ली थी, इसके बाद ये है। और शहरा, हाउ कैन आई टेल यू, जब जब मैंने ये खरीदी तो मैं आपको क्या बताऊं, मैं कितनी खुश हुई, वाटरमेलन खुशी मुझे मिली थी। ये उज़्बेकिस्तान से हैं। हाँ, इसकी स्टोरी मैं आपको बताऊंगी कि कोरिया में हम घूमते रहे, मुझे कहीं से नमकदानियां नहीं मिली। लास्ट डे जब हम एयरपोर्ट पे आए तो वहाँ एयरपोर्ट की एक दुकान पे मैं गई तो वहां से मुझे आने से पहले ये नमकदानियां मिल गई और मैं इतनी खुश थी। ये कोरियन क्वीन एंड किंग है। Oh, how sweet. ये इजिप्ट है। ये बिग बियर्स अमेरिका का है। ये और है, ये क्यूट सी चिड़िया है, बहुत ही मुझे अच्छी लगती हैं। और कहाँ कहाँ की हैं, ये अफ्रीका की हैं, जब मैं साउथ अफ्रीका गई थी तो वहां से लेके आई थी। और उसके बाद ये भी हैं, बहुत हैं कि आई कांट कवर देम ऑल। ये अंडे की तरह बनी हुई है, ये मैंने मलेशिया से ली थी। ये थाईलैंड की हैं, हाथी बने हुए हैं, ये दो शेफ बने हुए हैं। और ये जो बेल पेपर्स हैं, ये दुबई से साउथ अफ्रीका जाते हुए रास्ते में एक मॉल पे मैं रुकी और वहां से मैंने खरीदी और मैं इनको हाथ में पकड़ के लेके गई और मैं इतनी खुश थी कि अगर मुझे कोई दो कनाल का प्लॉट दे देता ना डिफेंस में, मैं इतनी खुश ना होती जितनी दो नमकदानियों को। Oh, absolutely. मेरी खुशियों के पैमाने ये ऑस्ट्रेलिया की हैं, ठीक है, क्योंकि जरूरी नहीं कि आप बड़ी बड़ी चीजों से खुश हो, छोटी छोटी चीजों में भी खुशियों को तलाश करें और अपनी जिंदगी को खूबसूरत बनाएं। बिल्कुल आंटी, आई विल इंटरप्ट, सॉरी, आई विल आस्क अ क्वेश्चन। मिसेस शरदिल, योर फ्रेंड इज आस्किंग, who does the dusting of these small things, inko kaun saaf karta hai? Me myself. Oh, wow. Kyunki main risk nahi le sakti servant se karwane ke liye, to kabhi bas bahut hi mujhe mood bana ke to inko karna padta hai. To ye wo hai kuch jo maine aapko dikha di. Zabardast, beautiful collection, so many. Aur pata hai har ek ke sath ek story hai. Ek iski कोरिया वाली की स्टोरी तो मैंने आपको सुना दी, ये दुबई की सुना दी। बिल्कुल, ये भी मुझे बहुत पसंद है, वाटरमेलन, सो क्यूट वाटरमेलन। और ये क्यूट सी चिड़िया भी मुझे बहुत पसंद है। और ये कॉफी भी, मुझे कॉफी वाला कप भी बहुत पसंद है। जबरदस्त। एनी नदीम इज सेइंग वाओ अमेजिंग। सानन लॉ जो है वो ऑस्ट्रेलिया से लेके आया था, ये वहां के कोई बहुत म्यूजिशियन है। जबरदस्त, ये दुबई की है, ये अमेरिका की है। ओह, सो स्वीट। और ये मराको की है, मराको की, ये ताजी। ओह यस, ताजी, हां बिल्कुल बिल्कुल, मैंने मराको से ली थी। सो ऑन, अभी ये बाकू से ली थी, दौड़ते दौड़ते मुझे रास्ते में मिल गई और मैंने ले ली। तो चलिए अब हम बात चलते हैं लॉन। जरूर, मैं वाइल शी मूविंग मैं एक कमेंट पढ़ दूं। सहर इमरान फ्रॉम लंदन इज सेइंग, हैड द प्लेजर ऑफ इंटरेक्टिंग विद कोका बंटी ड्यूरिंग माय हम टीवी डेज एंड ऑलवेज फाउंड हर वेरी नॉलेजेबल, ग्रेसफुल एंड वेरी पैशनेट एंड सिंसियर टू वर्क विद। एब्सोल्युटली ट्रू सहर। ज़हीरा बिलाल इज वॉचिंग विद अस। इस्मत ताहिरा इज सेइंग, माशाल्लाह सच अ क्लासिक कलेक्शन। एब्सोल्युटली इट वॉज। Zarmina Ayub Khan is saying, I had heard about her home from my mother-in-law, but seeing them firsthand is so good. I have seen it in person and it is absolutely amazing. Nadia Haver, wonderful collection, admire the passion. Hello, Nadia. You guys can go towards the lawn if you want. That is so cute. One more visit. Oh, cats. For the cat lovers, it's a beautiful collection. Yeah. Fakhra Sultana Tayyab is saying, main to aapke ghar zarur aaungi.
And Daniel Habibullah is also watching. Hello, Daniel. Let's see. Aplog, acha, yes, you want to tell about this mirror? Beautiful mirror. This is handmade. I bought it from South Africa. Wow. And then you carried it all the way. Must be a... Yeah, in my suitcase. Yatra hogi, usko carry karna jana aur phir leke aana. Aruba jana. Chale, theek hai. Aisha Asghar is with us. She's watching. Apologies if I miss any of the comments. There are so many, mashallah, that it's hard to keep up. Sameena Hamid is watching with us. Margul Rubil is saying, lovely collection of things for Kabanti. Thank you. Tehniyat Ijaz is watching. Atlas Lee is watching. Hello. And Sameena Saeed, so much to see. Yes. Ji. Again, we are in lawn, here in lawn. So, whilst you're, yes, okay, if it's, whilst you're putting it on, there is a beautiful video they have made. I will invite Sobhya to just come on the show. She won't show her face, but she will put the video on whilst you're trying to get the camera ready. Sobhya, if I may ask you to join, and then you can put the video on. Ji, aap log bilkul perfect, sahi nazar aa rahe hain. So, while Sobhya isn't on, chale, we'll carry on with our questions. Anybody has a question that I can ask them? Fakhra Sultana Tayyab is saying, actually, we met only at Kamla Apa house. Good to see you, Khalid Mahmoud. Khalid Mahmoud. That was Fakhra Sultana Tayyab. Okay, so I think Sobhya probably connection nahi ho saka. That's okay. Ab hum puchhenge aapse ek rapid fire round. Okay, I think Sobhya is connecting. We'll hold on to the rapid fire round. I'll let Sobhya play the video. Sobhya, if you want to turn your video off, and then I will add you to the stream, unless you want to come on. पीछे से आवाजें आ रही हैं सड़क पे कोई बेच रहा है कुछ ओके सो दिस इज अ वीडियो हेलो दिस जी आपकी वीडियो नजर आ रही है हमें सो अब हम आपकी वीडियो देख रहे हैं अच्छा ठीक है जी स्टडी आपकी It's stuck, I think, at my end. I can't see beyond. Sobhya, it's gotten stuck somehow. Achha, yes, now it's playing. It's playing. Hame aapki video nazar aa rahi hai. This is another house. I think the... आवाज इतनी सही नहीं है सो आई विल टेल यू दिस इज देयर गेस्ट हाउस द गेस्ट रूम एंड आंटी विल बी टेकिंग अस इनटू हर स्टडी व्हिच इज हर पैशन शी इज वेरी पैशनेट अबाउट इट आंटी अगर आपको वीडियो नजर आ रही है तो आप बोल सकती हैं यू कैन टॉक वीडियो नहीं नजर आ रही मुझे अच्छा अच्छा चले मैं फिर बताती हूँ ये आंटी की स्टडी दैट्स ओके दैट्स ओके ये आंटी की स्टडी है और ये बैक यार्ड है द बैक लॉन जहाँ पे फ्रूट ट्रीज हैं Unfortunately, Wi-Fi के poor connection की वजह से हम इन fruit trees की तरफ नहीं जा सके। सर दो मिनट किया वो। वो समझ जाएंगे सारे slide machine। जी आप लाचा we can hear you. You are in the background. We can hear you. Auntie is showing off her stuff. Unfortunately, Sobhya, can you see? Is I think the volume is turned down on your laptop. That's why we can't hear it. जी थैंक यू वी मे बी एबल टू हियर नाउ नहीं वी स्टिल कांट हियर इट चले आप लोग देख सकते हैं व्यूअर्स आंटी की ब्यूटीफुल कलेक्शंस हर ब्यूटीफुल फोटोज हर स्टडी अच्छा चले सो नाउ वी आर बैक कैन यू हियर अस यस चले लेट मी सी सम कमेंट्स Um,
So Fakhra Sultana Tayyib is saying, I am bubbly. No one knows me of my real name. Maria Ali is saying, Salam from Australia. Hello, Maria. Okay, let me just see. Okay, right. So can you hear me? Aap logon ko meri awaaz aa rahi hai? Bilkul aa rahi hai. Bahut clear. Perfect. Rapid fire round. So, between you two, who has more to say? Shaila, main ek cheez batana chahungi. Ji, zarur. Main later on bataungi. EMDR ke bare mein. EMDR ek aisi technique hai jisse zehni bimariyon ka ilaaj kiya jata hai. और इमोशनल आपकी डिस्टर्बेंसेस और इस तरह की चीज़ें जो है ना उसका इलाज होता है और ये रिसेंटली पाकिस्तान में भी इंट्रोड्यूस हुआ है दुनिया में तो पहले से है और मैंने इसकी स्पेशल ट्रेनिंग ली है बर्मिंघम यूनिवर्सिटी से मैंने मेरा सर्टिफिकेट है उसके अलावा बहुत सी मैंने वर्कशॉप्स अटेंड की हैं और अब अपना ज़ाती क्लिनिक भी बनाया हुआ है इसके अलावा मैंने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसिस में शिरकत की है और पेपर पढ़ा है जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान EMDR और बाली टर्की और दुबई और इस तरह जाके मैंने और मेरे लिए एक नया तजर्बा था कि सारी दुनिया से आए हुए डॉक्टर्स एंड नॉन डॉक्टर होते हुए उनके बीच में मैंने पेपर पढ़ा और बड़ा अच्छा रहा बहुत अच्छा लगा मैंने बताया ना कि मुझे सीखने का बहुत शौक है अभी तक मुझे सीखने का शौक है और मैं सीखती रहती हूँ कुछ ना कुछ तो लिहाजा EMDR के बारे में अगर आप मजीद जानना चाहें तो आप नेट पे जाएं आपको बहुत सा आप मवाद मिल जाएगा इसको पढ़ने के लिए और मुझे इतना अच्छा लगता है जब परेशान हाल रोते धोते लोग मेरे पास आते हैं और हंसते हुए मेरे क्लिनिक से निकल के जाते हैं और ज़िंदगी में नॉर्मल होके वो बाकी ज़िंदगी गुजारते हैं तो मेरे लिए इससे बढ़ कर कोई रिवॉर्ड नहीं कोई दुनिया की दौलत जो है ना उस खुशी का मुकाबला नहीं कर सकती जो मुझे खुशी हासिल होती है अपने लोगों को देख के जो सेहत याब होके वापस सोसाइटी में जाते हैं दैट्स ऑल आई वांटेड टू शेयर जी अब आप कह रहे हैं अल्लाह खैर So who has more to say? In other words, कौन ज्यादा बोलता है? Between you two, आप दोनों में कौन ज्यादा बात करता है? बातें कौन ज्यादा करता है? Oh my God, 90% and 10%. Okay. वैसे शैला वो जो it is very famous के गान जो retired जब आप retired हो जाते हैं ना फिर आप दूसरों के कान खाते हैं. बिल्कुल उनका मेथड ऑफ नरेशन इज एब्सोल्युटली अमेजिंग हु हैज मोर फ्रेंड्स रौनक लगाते हैं जी बिल्कुल बिल्कुल किसके ज्यादा फ्रेंड्स हैं हु हैज मोर फ्रेंड्स ट्रैफिक की वजह से समय नहीं आई प्लीज अच्छा आई विल रिपीट हु हैज मोर फ्रेंड्स फ्रेंड्स जी ओह बुक ऑफ कोर्स जी वी हैव फ्रेंड्स ओके अच्छा हु हैज ट्रैवल्ड मोर व्हाट किसने ज्यादा सफर किया है किसके ज्यादा ट्रैवल हिस्ट्री है बिटवीन यू टू बराबर ही बराबर हम इकट्ठे जाते हैं बहुत कम होता है कि मैं खुद चली जाती हूँ ऑलमोस्ट सेम अच्छा अच्छा खालिद ने वो मुल्क देखा होता है वो कहते हैं मैं नहीं जाता अब तो मैं फिर ग्रुप के साथ चली जाती हूँ यस आप तो लेडीज का एक ग्रुप है जिसके साथ आप ट्रैवल करती हैं जी आजकल ज्यादा ग्रुप के साथ जा रहे हैं जिसके साथ एज सून एज कोविड इज ओवर आंटी आई एम जॉइनिंग यू इन दैट ग्रुप आई एम गोना कम विद यू ओके सो लाहौर या रावलपिंडी प्लीज रिपीट इट समझ नहीं आई शोर पीछे बहुत था लाहौर या रावलपिंडी बोथ आई बिलोंग टू लाहौर खालिद बिलोंग्स टू पेशावर वी आर लिविंग इन बिटवीन रावलपिंडी आई लाइक बोथ ओके यूके और यूएसए यू यूके और यूएसए यूके और यूएसए UK because oh, yes
And next year आप आ रहे हैं, next year आपने आना है और इधर रहना है. UK, UK okay. मुझे homely लगता है, मुझे homely लगता है. It is. There is a third choice, that is Australia. Absolutely. I love Melbourne, because America is too, you see, hassle and fast life. But Melbourne is very laid back city, very nice. Or people are very nice. Then UK and then USA. I can see a lot of screams from Australians saying Australia. Okay, last question. And one from each. आप दोनों को एक एक आंसर देना है. Tips for a happy, successful, and long-lasting marriage. Long-lasting marriage में क्या चीज होनी चाहिए? Tips. One tip from each. Tip. Married life, you see, there is one word, and that is compromise. Because there are two people, you see, coming from different background, so it is never possible that they are alike, both of them. So true. One has to give it down, other has to take it. So compromise is one word which can make your married life very happy. For me, एक घर में पले हुए बहन भाई, एक माँ बाप की औलाद, दोनों एक जैसे नहीं होते. दोनों में मतलब सारे बहन भाइयों में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी होता है, सोच फर्क होती है, लाइकिंग डिसलाइकिंग फर्क होती है. तो दो डिफरेंट फैमिली से आए हुए लोग अलाइक कैसे हो सकते हैं? ये है कि एक दूसरे की खूबियों को सराहो और खामियों को नज़रअंदाज करो, कम्प्रोमाइज करो. इफ अगर मैरिज को आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, सबसे बड़ी खूबी टॉलरेंस है. टॉलरेट करें, अगर एक को गुस्सा आया तो दूसरा खामोश हो जाए. और खूबियों पे नजर रखें, खामियों को नजरअंदाज करें. दिस इज द सीक्रेट ऑफ सक्सेसफुल मैरिज लाइफ. जबरदस्त टिप्स, थैंक यू सो मच. अब हम जाएंगे गिव अवे क्वेश्चन की तरफ. मारिया अहमद फ्रॉम अमेरिका इज सेइंग द मोस्ट ऑसम कपल माशाल्लाह. समीना हारिस इज सेइंग नो डाउट देयर इज नो प्लेस लाइक मेलबर्न. Okay, so giveaway question, viewers, and I'm sorry कि मैं थोड़ा ज्यादा ऊंचा बोल रही थी because it was difficult. उनको आवाज नहीं आती, पीछे सड़क का शोर बहुत है. So the giveaway question for the beautiful set of posters by Satya from Satya.art. There are six questions. Whoever answers the most and the quickest. If you get them all right, perfect. If even the whoever answers the most and the quickest, write it in the comments, will get that beautiful set of coasters. So I'll start firing away the questions. What is Dr. Rabia Abrar's favorite plant? Number two, what vegetable did Saima Qureshi harvest? Yeah. Number two, what vegetable did Saima Qureshi harvest? Number three, what bush is growing above Dr. Amara and Dr. Suhail's water feature? Number three, what bush is growing above Dr. Amara and Dr. Suhail's water feature? Number four, which bird's nest was found in Saeed Qureshi's tree? What bird was it? Which bird's nest was found in Saeed Qureshi's tree? Number five, what song did Seema, who is the lovely wife of Dr. Abdullah, which song did she sing? So somebody has answered one of the questions. Kindly answer all of them as most as you can, and whoever has answered most, Sobia will tell me the name. So number six, how many books has Kokab Khwaja got published? I'll just go over the questions one more time. What is Rabia Abrar's favorite plant? What vegetable did Saima Qureshi harvest? What bush is growing above Dr. Amara and Soil's water feature? Which bird's nest was found in Saeed Qureshi's tree? What song did Seema, Dr. Abdullah's wife, sing? How many books did Kokab Khwaja have? Now, you are all writing answers, which is great.
if I ideally you can put them together as the most answers in one question, it would be great. However, my sister Sobia is going to go through the comments, and if she can't do it now, she will do later, and she will announce the winner of the most correct answers. So I think it might be difficult to get to an answer now. If we do, Sobia will let me know. We'll try to wrap up our program by saying a huge thank you to our wonderful guests today, Kaukab Khwaja and Khalid Rashid. Would you like to say something as we wrap up? Mike, over to you too. Thank you very much, Sobia, Shaila. It was a wonderful show, and I'm sure the members would have liked it. And we enjoyed too. We enjoyed too much, though it was our first experience like this, to come on online like this, first experience. But you will appreciate at this age, I have done it. You've done it, and you nailed it. You did it beautifully. You managed. My first experience to be interviewed like this. Otherwise, TV wagaira pe to ho jata hai. Lekin this was my first experience. I have enjoyed a lot. Very nice, wonderful. Thank you. Thank you so much for coming. It was really good. I thoroughly enjoyed it, and I'm sure our viewers enjoyed it too. Thank you, viewers. Sobia Soshi Saeed will go through your answers, and she will announce the winner later on. Bye-bye. Bye. Thank you.